हमारा जो माशरा है ये जिस डगर पे चल रहा है इसमें हमने इस बात को समझना है कि हमारे जो हज़रत इंसान है ना ये बहुत बड़ा जहान है ये सिमटे तो इंसान है और फैले तो पूरा जहान है तो ये जो हवास की क़ैद है इससे निकलना ये जो सूफिया के सलासल हैं नक्शबंदिया हो कादरिया हो चिश्तिया हो शोरवर्दिया हो कलंदरिया जितने भी सलासल हैं पूरी दुनिया में ये क्या समझाते हैं इसके अंदर दाखला लेते हैं बैत होते हैं बैत का मतलब क्या है बैत का मतलब है जैसे आपने एडमिशन ले लिया किसी कॉलेज में किसी यूनिवर्सिटी में तो ये एडमिशन क्यों लिया जाता है किसी स्कूल में कॉलेज में यूनिवर्सिटी में क्यों लेते हैं दाखला तालीम हासिल करने के लिए कुछ सीखने सिखाने के लिए तो सिलसिलों में जो हम बैत करते हैं हम बैत तो हो जाते हैं लेकिन बैत की हकीकत से हम दूर रहते हैं उसकी वजह क्या है कि देखा देखी का माशरा है और यह काम जो हैं ये तरबियत करते हैं असलाह नफ्स करते हैं असलाह माशरा करते हैं ये इंसान के अंदर की जो खबास हैं उसको दूर करते हैं तो इंटरनेशनल रिसर्च के मुताबिक पूरी दुनिया में कुछ दो सौ रूहानी सलासल काम कर रहे हैं तो ये पूरी दुनिया में सलासल फैले हुए हैं कोई इधर नहीं है सऊदीया में देख लें ईरान इराक़ शाम फलसतीन अल्बानिया त्यूनस मराक्श चाइना के अंदर भी हैं कश्मीर में भी इंडिया में बांग्लादेश में तुर्की में जिधर भी आप देख लें उलिया कराम के सलासल मौजूद हैं तसवफ़ के सलासल काम कर रहे हैं आज से नहीं चौदह सौ साल से ये तारीख चली आ रही है और इसका मकसद क्या है मिशन मुहम्मदिया के तहत मखलूक़ ख़ुदा के बातन की सफाई करना ज़ाहिर की जैसे हजरत बाबा अबुल शाह सरकार फरमाते हैं कि अर्का गिट्टे मलमल तो में जरे मनो न गई पलीती दुनिया दे दिखलावन कारण पज पज बड़े मसीती तेरा दिल खड़ावे मुंडे कुड़ियाँ तू दिलो नमाज नीती दुनिया दारा रब दे नाल विचार सो भी तू कीती ये जो अंदर की दुनिया है इसको बनाना इसको चमकाना ये है तसव्वफ की ड्यूटी और हमारा जो इस वक्त माशरा है इसके अंदर हमने इस बात को भी समझना है कि अपने दिमाग को ठहराव में लाएं इसको खपाना नहीं है ज़्यादा छः छः घंटे आठ आठ घंटे मोबाइलों के ऊपर लगे रहते हैं और पता ही नहीं है कि ये इसका करना क्या है इंफॉर्मेशन कितने का आप हासिल कर लेंगे वो तो फरमाते हैं कि गल एक नुकते बच्चे मुक् दीए फड़ नुकता छोड़ हिसाब बंद कर कुफर दया बात नल इस करुक दी है गल एक नुकते विच मुक दी तो बस यही बात है कि ये पूरी कायनात जो है ये अल्लाह के होने का इजहार है अल्लाह के होने का सबूत है ये सारी उसकी सिफात का ज़हूर है अल्लाह की ज़ात और अल्लाह की सिफात ये दोनों मिले तो बनती है कायनात